हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आपको एक दूध बनाना सिखाऊंगी। इसमें देखो, मैंने पहले घी डाला, बादाम डाले हैं, फिर हल्दी, दूध, 2 गिलास दूध, क्योंकि मैं 2 जनों के लिए बना रही हूँ। अब हम इसे अच्छी तरह से पकने देंगे। ये दूध खांसी जुकाम कोल्ड कफ आपको हो जाता है, बच्चों को हो जाता है, उसके लिए बहुत अच्छा दूध है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। Thank you very much. Please like and subscribe my channel.